ये दादी और कबूतर दोनों डिजर्ट में एक घर को बनाते हैं। ये कबूतर खूब मेहनत करता है और दूर दूर से पानी भरकर लाता है और घर के ऊपर डालता है। तो ये दादी भी खूब मेहनत करती है और दूर दूर से पानी को भरकर लाती हैं और घर की दीवारों पर डालती है। अब कुछ समय बाद घर बनकर तैयार हो जाता है और कबूतर उसी घर पर एक घोंसले में अपने अंडों को रख लेता है। लेकिन अचानक एक दिन भयानक तूफान आता है और घर को उखाड़ कर ले जाता है। दादी और कबूतर ये सब देखकर बहुत रोने लगते हैं क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।